दोस्तों ये है रेस्पिरा सिरप, ये कफ सिरप है। दोस्तों ये सिरप उन पेशेंट को दिया जाता है जिनको काशी के साथ बलगम निकलता हो, तो उन पेशेंट को दिया जाता है। ये सिरप अपने नाक, लॉन्च, सांस नाली में बने बलगम को पतले करते हैं और उनको निकालते हैं। और ये सिरप अस्थमा जैसे प्रॉब्लम हो जाती है काशी के कारण, उन पेशेंट को भी ये सिरप दिया जाता है। और दोस्तों ये सिरप काशी के साथ साथ रानी नोज, ईचिंग, स्नेजिंग को भी ठीक करता है। और दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को ऑन करो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।